मेडिकल डाक्तर दुष्कर्म व हत्या मामलार द्वंद पश्चिम बंगर पिछा छाड़ नाही। नमस्कार, जी टीवी भारत ओडिया न्यूज चैनल को आपनकु स्वागत करुछे। मु रामदास, चैनल को सब्सक्राइब करनथिले सब्सक्राइब करंतु, खबर टिकु शेष जाय देखंतु, आवश्यक स्थले कमेंट करी सचेतन करंतु। पश्चिम बंगर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी तांक विरुद्ध रे होइथिबा कुश्चित प्रचार अभियान उपरे गुरुवार दिन आक्रमण करिछंती। दुर्बल नई, আমি শক্তিশালী লোক, যতদিন বাজবো মাথা উঁচু করে চলবো, আর যতক্ষণ বাজবো রয়্যাল বেঙ্গল টাইগারের মতো বাজবো। মনে রাখবেন, এনপিআর নিয়ে সব রাজ্যে বলেছিল এনপিআর করব, এনআরসি করব, অনেক রাজ্য কিছু করেনি, কিন্তু আমি আইন করে, আমি অ্যাসেম্বলিতে পাশ করে বলে দিয়েছি এনপিআর করা যাবে না, আমি করব না, করিনি, কোনোদিন করব না, করতে দেব না। তাতে আমায় কি করতে পারে? সারাক্ষণ তো আমার পেছনে লাগছে, দেখতে পাচ্ছেন না? সারাক্ষণ পেছনে লাগে, টাকা দেয় না, এমনকি খাদ্যের টাকাও দেয় না। তাতে কি যায় আসে? আমার সে তাকাত আছে, শক্তি আছে, আমি জানি কি করে কি করতে হয়। একটা প্রধানমন্ত্রী দেশের, কখনো শুনেছেন প্রধানমন্ত্রীরা মিথ্যে কথা বলে? কখনো শুনেছেন মুখ্যমন্ত্রীরা মিথ্যে কথা বলে? কখনো শুনেছেন বড় রাজনৈতিক নেতা মিথ্যে কথা বলে? আরে প্রধানমন্ত্রী দাঁড়িয়ে বলে যাচ্ছে সরকারি কর্মচারীরা নাকি মাইনে পায় না, এবার কি উদ্ভট কথাবার্তা! কোন সরকারি কর্মচারী মাইনে পায়নি? দেখান মোদি বাবু, আর আপনি বিএসএনএল বিক্রি করে দিয়েছেন, সেল বিক্রি করে দিয়েছেন, রেল প্রাইভেটাইজ করে দিচ্ছেন, কল বিক্রি করে দিচ্ছেন, লাইফ ইন্স্যুরেন্স বিক্রি করে দিচ্ছেন, আগামী দিন ব্যাংকের টাকা মানুষ পাবে না, ইন্স্যুরেন্সের টাকা পাবে না, আগে জবাব দিন। আজকে বাংলার কৃষকরা শান্তিতে আছে, যারা কৃষক বন্ধু আছেন, যাদের নেই তারা আবার লিখিয়ে নেবেন। ডিসেম্বর জুনে বছরে দুবার করে জুন মাস, এই জুলাই আগস্ট ক্লাস ফোর ফাইভে পড়ি, আমার বাবা খুব তাড়াতাড়ি মারা গেছিলেন 40 বছর বয়সে। আমার মা একদিন বলছে বাবাকে, কিছুই তো রেখে গেলে না, যা জমি জায়গা ছিল বাবা বন্ধু বান্ধবদের দান করে দিতেন, তো যা জমি জমা ছিল সবই তো দিয়ে দিচ্ছ, তাহলে ছেলে মেয়েদের হবে কি? বাবা উত্তর দিয়েছিলেন, আমি টাকা পয়সা দিয়ে ছেলে মেয়েদের মানুষ করতে চাই না, আমি চাই ওদের মানুষ করতে, আমি টাকা পয়সা চাই না, তাই দেখো কোনো অসুবিধে হবে না, ওরা মানুষ তৈরি হবে। এই কথাটা আজও আমার মনে থাকে। আর একটা কথা আমি মনে রাখি, আমি যখন প্রথম মিনিস্টার হয়েছিলাম, আমার মাকে বর্তমানের সাংবাদিক, আমার নামটাও মনে আছে, সম্ভবত প্রবীর ঘোষাল, ইফ আই এম নট রং, মাকে একটা ইন্টারভিউ করেছিল, করে বলেছিল, মাসিমা আপনার মেয়ে এত কম বয়সে সেন্ট্রাল মিনিস্টার হয়ে গেল, আপনার মেয়ের কাছে আপনি কি প্রত্যাশা করেন? আমার মা বলেছিল, আমি চাই মমতা যেন মমতাই থাকে। আজ পর্যন্ত আমার মনে হয়েছে আমি মার এই কথাটুকু রাখতে পেরেছি। তবে হ্যাঁ, বাবার একটা কথা রাখতে পারিনি। বাবা আমাকে বল, ছোটবেলা থেকেই বলতো, তুই অপ্রিয় সত্য কথাটা একটু কম বল। আরজিকর মেডিকেল কলেজ এবং হসপিটাল রে কার্যরত ডাক্তরঙ্কু অমানবিকতা ভাবে বলৎকার ও হত্যা করা যাইতিবা ঘটনারে ন্যায় পাইবা পাই কংগ্রেস সমালোচনা করিবা সহ কলকাতার এসপ্লানেড অঞ্চলের এক বিরোধ প্রদর্শন করা যাইছি। শাসক দল তৃণমূল কংগ্রেসর ছাত্র সংগঠনর সদস্য মানঙ্কু সম্বোধিত করিবার গোটিয়ে দিন পরে মুখ্যমন্ত্রীঙ্কর প্রতিক্রিয়া আসিছি। বানার্জি টুইটরে এক বার্তারে কইছন্তি, মু স্পষ্ট ভাবরে স্পষ্ট করিবাকু চাউছি যে মু ছাত্র কিংবা সেমানক আন্দোলন বিরুদ্ধে কোনসি শব্দ ব্যবহার করি নাহি, মু সেমানক আন্দোলনকু সম্পূর্ণ সমর্থন করুছি, যেহেতু কিছু লোক মতে দোষ দেউছন্তি। কংগ্রেস নেতা অধীর রঞ্জন চৌধুরী হত্যা এবং বলৎকার ঘটনার তুরন্ত তদন্ত দাবি করি এসপ্লানেডরে বিরোধ করেছিলেন। উত্তর চব্বিশ পরগনার জনে বিজেপি নেতাঙ্ক গাড়ি উপরকু অজনা ব্যক্তিমানে গুলি চলাইছিলে এবং দেশী বোমা মাড় করে ড্রাইভরকু আহত করেছিলে। ভাজপা কইছি 12 ঘন্টা বন্ধ পালন বেড়ে পার্টির 1350 কর্মী ও নেতাঙ্কু গ্রেপ্তার করা যাইছি, এথিরে 210 জন আহত হইছন্তি। সেক্টর খোল রহি হ্যাঁ, যহাঁ কভি
उन पर पाबंदियां थी, आज तीनों सेनाओं में महिला अफसर तैनात हो रही हैं, फाइटर पायलट तैनात हो रही है, सैन्य स्कूलों में, सैन्य अकादमियों में बेटियों को दाखिला मिल रहा है। जो हमारी पुलिस फोर्स है, जो हमारे अर्धसैनिक बल है, उनमें बेटियों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धि हुई है। गांव में कृषि और डेयरी सेक्टर से लेकर स्टार्टअप क्रांति तक आज बड़ी संख्या में बेटियां बिजनेस मैनेज कर रही है। राजनीति में भी बेटियों की भागीदारी बढ़े इसके लिए हमने नारी शक्ति वंदन कानून बनाया है। साथियों, माताओं बहनों बेटियों का सामर्थ्य बढ़ाने के साथ साथ उनकी सुरक्षा भी देश की प्राथमिकता है। मैंने लाल किले से भी बार बार इस विषय को उठाया है। आज देश का कोई भी राज्य हो, अपनी बहनों बेटियों की पीड़ा को, उनके गुस्से को मैं समझ रहा हूं। मैं एक बार फिर देश के हर राजनीतिक दल से कहूंगा, हर राज्य सरकार से कहूंगा कि महिलाओं के खिलाफ अपराध अक्षम्य पाप है, दोषी कोई भी हो वो बचना नहीं चाहिए। उसको किसी भी रूप में मदद करने वाले बचने नहीं चाहिए। अस्पताल हो, स्कूल हो, दफ्तर हो या फिर पुलिस व्यवस्था, जिस भी स्तर पर लापरवाही होती है सबका हिसाब होना चाहिए। ऊपर से नीचे तक मैसेज एकदम साफ जाना चाहिए, ये पाप अक्षम्य है। अरे सरकारें आती रहेगी जाती रहेगी, लेकिन जीवन की रक्षा और नारी गरिमा की रक्षा इस समाज के रूप में भी और सरकार के रूप में भी हम सबका बड़ा दायित्व है। साथियों, महिलाओं पर अत्याचार करने वालों को कड़ी से कड़ी सजा देने के लिए हमारी सरकार कानूनों को भी लगातार सख्त कर रही है। आज इतनी बड़ी संख्या में देश की बहनों बेटियां यहां है तो इसलिए मैं विशेष तौर पर आपको बताना चाहता हूं। पहले शिकायत आती थी कि समय पर एफआईआर नहीं होती, सुनवाई नहीं होती, मुकदमों में देर बहुत लगती है। ऐसी अनेक अड़चनों को हमने भारतीय न्याय संहिता में दूर कर दिया है। इसमें एक पूरा चैप्टर महिलाओं और बच्चों के साथ होने वाले अत्याचार के संबंध में बनाया गया है। अगर पीड़ित महिलाओं को थाने नहीं जाना है तो वो घर बैठे ईएफआईआर दर्ज करा सकती है। हमने ये भी पक्का किया है कि ईएफआईआर से थाने के स्तर पर कोई टाल मटोल या फिर छेड़छाड़ नहीं कर पाएगा। इसे तेजी से जांच करने और दोषियों को कड़ी सजा मिलने में भी मदद मिलेगी। साथियों, नए कानूनों में नाबालिगों से हुए
यौन अपराधों पर फांसी और उम्र कैद की सजा का प्रावधान किया गया है। बेटियों के साथ शादी के नाम पर भी धोखे के कई मामले आते रहे हैं। पहले इसके लिए कोई स्पष्ट कानून नहीं था, अब भारतीय न्याय संहिता में शादी के झूठे वादों और छल को भी साफ साफ परिभाषित किया गया है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, केंद्र सरकार महिलाओं के खिलाफ अत्याचार रोकने के लिए हर तरीके से राज्य सरकारों के साथ है। हमें भारत के समाज से इस पाप की मानसिकता को मिटाकर ही रुकना होगा। इसलिए साथियों, आज भारत विकसित होने के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है और उसमें महाराष्ट्र की बहुत बड़ी भूमिका है। महाराष्ट्र विकसित भारत का एक चमकता सितारा है। महाराष्ट्र दुनिया भर के निवेशकों के लिए आकर्षण का केंद्र बनता जा रहा है। महाराष्ट्र का भविष्य ज्यादा से ज्यादा निवेश में है। क्रॉसिंग रे पार्टी रो नेता माने मध्य राज्य रो समस्त मजिस्ट्रेट कार्यालय रे प्रदर्शन आरंभ करिसंती। वर्तमान 7 दिन जाए धारणा प्रदर्शन करिवार कार्यक्रम रहिछ। कॉलेज रो पूर्वतन प्रिंसिपल संदीप घोष क्रमागत भाबे 14 दिन पई केंद्रीय अनुसंधान ब्युरो रो प्रश्न रो सम्मुखीन होउछि। एही सब दिन से सकाळ 10:00 अनुसंधानकारी एजेंसी कार्यालय रे जोग देई राती 10:00 घर को फेरुछंती। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन आईएमए मध्य संदीप घोषक सदस्यता स्थगित रखी। पश्चिम बंग सरकार मालिकाना डाक्तरखाना गुड़ी करे जूनियर डाक्तरों को धर्मघट गुरुवार दिन एकविंश दिन रे जारी रहिथिला। बुधवार दिन बनर्जी सेमानकु काम को फेरिबा को निवेदन करथिले। अगस्त 9 बलात्कार व हत्या करा जायथिबा अभिजोग होइथिबा डाक्तर माने सेमानकर 31 वर्ष वयस्का महिला डाक्तरों को पाई न्याय दाबी करुछंती। कोलकाता पुलिस सहित संपृक्त नागरिक स्वेच्छासेवी संजय राय वर्तमान पर्यंत गिरफ होइछंती। खबर टी को शेष जाए देखिथिबारु आपनकु धन्यवाद। पुनि देखा हबो अन्य एक खबर रे। सेही समय पर्यंत विदाय नउछि। नमस्कार।